अगर आपको लंबे समय से खांसी चल रही है, चेस्ट में टाइटनेस रहती है या फिर किसी भी तरह का वायरल इन्फेक्शन आपका ठीक होने में लंबा समय लेता है, तो आपको लंग्स को सपोर्ट देने की ज़रूरत है। हमारे थंब के बेस में जो ये वाला एरिया है, इस पर हमें मसाज करनी होगी। किस तरह से कि दूसरे हाथ की इंडेक्स फिंगर से इस तरह से प्रेशर देते हुए मसाज कीजिए इस पूरे एरिया पर, और इस तरह से भी आप इसको कर सकते हैं करीबन 1 मिनट से 3 मिनट तक के लिए। तो दोनों हाथों में करनी है, एक दूसरे हाथों के थंब से या फिंगर से। तो जब आप इसको रेगुलर करेंगे दिन में 2 बार, तो आपके लंग्स ओपन होंगे, आपकी ब्रीदिंग बेटर होगी और इम्यून सिस्टम भी अपने आप नेचुरली ही स्ट्रांग होना स्टार्ट हो जाएगा।